So the next topic, today's topic is derivation of second equation of motion. If I write what is second equation of motion, this is S is equal to ut plus half a t square. This is the second equation. Now our motto is to derive the second equation of motion. Here, this u is the initial velocity, t is time taken by the object, a is the acceleration if we accelerate the object to increase its speed. Then what is this second equation? This second equation, what is the second name of this? The name is displacement time relation. Aapke exam mein ये ऐसे भी पूछा जा सकता है, डिराइव द सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन और डिस्प्लेसमेंट टाइम रिलेशन. अगर आपने डिस्प्लेसमेंट टाइम रिलेशन में कोई और इक्वेशन डिराइव कर दी तो आपको जीरो नंबर मिल जाएगा. ठीक है, दिस थ्योरेटिकल पार्ट इज मस्ट टू राइट बिकॉज यू वॉन्ट टू गेट द टीचर अंडरस्टैंड वट यू आर गोइंग टू राइट. सो क्या आप कंसिडर करेंगे इसमें? लेट अस कंसिडर that s be the displacement of an object moving with initial velocity u and acquiring acceleration in time t. Speed uski increase, velocity increase kar rahe hain, to iska matlab usme accelerate hame karna padega aur hum apni observation kuch time ke liye observe kar rahe hain. Ab aap question mein dekho, this question, this equation is the sum of two terms. ठीक है, तो इसका मतलब हमें सबसे पहले तो यहाँ डिस्प्लेसमेंट ही लिखना है. डिस्प्लेसमेंट आना चाहिए हमारे क्वेश्चन में, और डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला लिखने के लिए भी हमारे पास दो पैरामीटर होने चाहिए. तो ये फर्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है कि आपने डेरिवेशन की स्टार्टिंग कहाँ से करनी है. सो फॉर दिस यू नो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर द एवरेज वेलोसिटी. द फॉर्मूला फॉर एवरेज वेलोसिटी इज द इनिशियल वेलोसिटी प्लस फाइनल वेलोसिटी डिवाइड बाय टू. इसका फॉर्मूला डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाय टाइम भी होता है, टोटल डिस्प्लेसमेंट बाय टोटल टाइम, बट हम ये वाला फॉर्मूला लेंगे बिकॉज हमारा जो आंसर जो हमें निकालना है दैट इज द सम ऑफ टू टर्म्स. सो वी टेक द एवरेज वेलोसिटी एज द सम ऑफ इनिशियल वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी डिवाइड बाय टू. ठीक है, तो अब हम इसमें क्या करेंगे, हमारे पास डिस्प्लेसमेंट, हमें तो एक्चुअली डिस्प्लेसमेंट निकालना है. सो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर द डिस्प्लेसमेंट? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम इज इक्वल टू एवरेज वेलोसिटी. इफ वी टेक टोटल डिस्प्लेसमेंट एंड टोटल टाइम, सो दिस इज एवरेज वेलोसिटी. आई नीड डिस्प्लेसमेंट सो आई कीप इट ऑन द लेफ्ट हैंड साइड एंड टेक द टाइम ऑन द राइट हैंड साइड. सो यू हैव द फॉर्मूला डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू average velocity multiplied by time. So from the above equation, put the value of average velocity. Average velocity is u plus v divided by 2 and the whole term multiplied by t time, the complete term multiplied by time. Now what we will do, we will put the value of this v from the first equation of motion. What was the first equation of motion? That v is equal to u plus a t. So we will put this value of v here in this equation. So for this, write u as it is. In place of v, write this equation in bracket, u plus a t multiplied by this t and divide by 2. Now rearrange these values. I hope your mathematics is good, so you can solve this. This u plus u is 2u, yes, and at the whole term divided by 2 into t. Now separate this 2 with these two terms, 2u by 2, at by 2. So 2 will cancel out and you will have u, and this t was multiplied with both the terms, so this is ut. And this is half a t and t square. So this is displacement is equal to ut
प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। आपकी आवाज कट रही है बहुत। The derivation of third equation of motion. अब वो क्या है third equation of motion? Third equation is v square minus u square is equal to 2as. तो इस equation का दूसरा नाम क्या है? इस equation का दूसरा नाम है the displacement velocity relation. ठीक है, displacement velocity relation. So we have to finally derive this equation. ठीक, so displacement is there, तो आप displacement का formula लिखेंगे. Velocity is there, so आप displacement will write, you will write the displacement in terms of velocity and time. अभी यही formula हमने ऊपर use किया था second equation में. The displacement is equal to average velocity multiplied by time. ठीक है, तो average velocity is what? This is u plus v by 2 multiplied by time. Now this time there is no t in our required formula. Time नहीं है ना, so we have to replace this time from the first equation. First equation क्या थी? V is equal to u plus at. तो यहाँ से आप time निकाल लेंगे. Time कैसे निकालेंगे? पहले u आप left hand side पे ले गए, तो v minus u हो गया और a से आपने divide कर दिया. So t is equal to v minus u by a. और आप उसको इस equation में put कर देंगे. What my point? First of all, you have to write the displacement in terms of average velocity and time. और आपके question में आपको time नहीं चाहिए. So you will replace this time from the first equation of motion and you will put the value of time in this equation. What you will get? Let us see what is the solution for this. So this was s is equal to average velocity multiplied by time. और time क्या था? V minus u by a. अब ये है a plus b into a minus b. This is the formula, this is the identity, a plus b into a minus b. This identity is a square minus b square. So in dono ko solve karke numerator mein you got the term v square minus u square. And then in the denominator 2 is multiplied by a. Now take this 2a on the left hand side, you will have 2as is equal to v square minus u square. So this is the required result which we want, that is v square minus u square is equal to 2as. This is the velocity displacement relation. Okay, so this is velocity displacement relation, and this is the numerical on the basis of equations of motion. अब इसमें बहुत सारे questions हैं, एक दो वीडियो मैं और शेयर करूंगी आपसे. आपकी एनसीईआरटी एक्सरसाइज में जो क्वेश्चंस हैं वो भी आप करेंगे और एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी मैं कराऊंगी. सो व्हाट इज द क्वेश्चन? अ बस स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट. स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट जहां पे भी लिखा होगा स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट, यू विल पुट यू इक्वल टू जीरो, इनिशियल वेलोसिटी इक्वल टू जीरो. एक्सेलरेट्स इन अ स्ट्रेट लाइन एट अ कॉन्स्टेंट रेट ऑफ 3 m/s². इसका मतलब इस रेट से आपने उसकी वेलोसिटी को इंक्रीज किया है. दिस इज द एक्सेलरेशन 3 m/s². यूनिट से आप पता लगा सकते हैं कि वो वेलोसिटी है या एक्सेलरेशन है. अगर स्क्वायर है तो वो एक्सेलरेशन है, मीटर पर सेकंड है तो वेलोसिटी. 4 8 seconds टाइम आपको दिया है. कैलकुलेट द डिस्टेंस, आपको एस निकालना है बाय द बस ड्यूरिंग दिस टाइम इंटरवल. अब देखो एस का आपके पास फॉर्मूला क्या है. एस आपका दो फॉर्मूलाज में आता है, एक तो ये है s is equal to ut plus half at square. एक s किस में आता है? v square minus u square is equal to 2as. तो आप ये देखो कि आप में से क्या क्या चीजें गिवन हैं और आप कौन से फार्मूला में पुट करके उसको निकाल सकते हैं. अगर मान लो आप v square minus u square is equal to 2as पुट करते हैं तो उसमें तो v नहीं है आपके पास, पहले आपको v निकालना पड़ेगा. तो अब अगर मैं इस फॉर्मूला में पुट कर देती हूँ इसको,
अगर मैं इसको इस फॉर्मूला में पुट कर देती हूँ तो इसमें तो हमारे पास सारी चीजें हैं, u है, हमारे पास t है और एक्सेलरेशन है, तो हमने इसमें पुट कर दिया एंड वी गॉट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द ऑब्जेक्ट दैट इज 96 मीटर. यू हैव टू राइट द यूनिट एज वेल. इफ यू आर नॉट राइटिंग द यूनिट देन हाफ मार्क्स विल बी डिडक्टेड फ्रॉम योर टोटल मार्क्स. एक क्वेश्चन और कर लेते हैं बस. A child drops a ball from a height of 10 meter. मतलब height is the, यहाँ से drop किया, इसका मतलब ये height भी है और यही displacement है. ठीक है, h आप इसको लिख सकते हैं या s आप इसको लिख सकते हैं. From a height of 10 meter, its velocity is increasing at a rate of 10 meter per second square. देखो ये कई बार हम गड़बड़ कर देते हैं, यहाँ लिखा velocity. Velocity is increasing but at a rate of 10 meter per second square. इसका मतलब ये acceleration है, ना कि velocity. ठीक है, और जब भी हम किसी object को ऊपर से drop करते हैं, drop मतलब you are not giving any velocity to that, तो इसका मतलब u zero होता है. अगर आप इसको throw करेंगे ऊपर से तो वहाँ पे u zero नहीं होगा. ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे. तो you have drops है तो u zero सीधा सा बिना सोचे समझे u zero, then height है 10 meter तो इसका मतलब s is 10 meter, acceleration दिया है. What you have to find the velocity with which the ball strikes the ground. ये ऊपर से नीचे जाएगी तो वो निकालना, इसका मतलब एक तो आपको निकालना है v. First equation में v का formula क्या होता है, u plus a t. अब हमारे पास time तो नहीं है, है ना. अगर हम v निकाले तो v में हमारे लिए कि हमें क्या चाहिए, u plus a t नहीं है हमारे पास. लेकिन दूसरा इक्वेशन फॉर्मूला क्या है हमारे पास, v square minus u square is equal to 2as. तो इसके लिए हमें s चाहिए, हमें a चाहिए और हमें u चाहिए. s है हमारे पास, a है हमारे पास, u है हमारे पास, तो हम थर्ड इक्वेशन से v निकाल सकते हैं. जब v आ जाएगा तो हम टाइम निकाल सकते हैं, v is equal to u plus a t. तो आपने ये देखना है what is given in the question और इन तीनों में से किस इक्वेशन में हम उसको फिट करके निकाल सकते हैं. हो सकता है कि हम एक बार वो वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़े दूसरे फॉर्मूला में पुट करने के लिए, तो आप हम इन तीनों को यूज कर सकते हैं. एक क्वेश्चन में हम दो इक्वेशन भी यूज कर सकते हैं, तीन भी यूज कर सकते हैं और एक से भी कर सकते हैं. ठीक है, तो अब इसके बाद हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं. v square minus u square is equal to 2as. u is 0, a is 10, s is 10. v square is equal to 200. आप इसको सॉल्व कर सकते हैं रूट लेके. मैंने थोड़ा सिंपल करके लिख दिया है, मैंने 2 into 100 कर दिया है 200 को. 100 किसका रूट होता है, 10 का. आप ये वैल्यू याद कर लो, रूट 2 का जो सॉल्यूशन आता है, रूट 2 की वैल्यू 1.414 होती है. तो आप इसको डायरेक्ट लिख दिया, आप अपना आंसर यहाँ छोड़ देंगे तो भी आंसर आपका ठीक है. अगर आप इसको पूरा सॉल्व करते हैं तो भी आपका आंसर ठीक है. यहाँ इन इन स्टेप्स में कोई नंबर नहीं कटेगा. ठीक है, लेकिन इसके बाद अगर आप गलत सॉल्व कर देते हैं तो नंबर कटेगा, गलत सॉल्यूशन का नंबर कटेगा. या इसको आप यहाँ छोड़ देते हैं, यहाँ छो इन चारों स्टेप्स में से कहीं पे भी छोड़ते हैं तो ये आपका ठीक है. एंड बेटर टू सॉल्व इट कम्प्लीटली. कंप्लीट सॉल्व करोगे, क्योंकि जब भी कोई एमसीक्यू होता है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है, तो उसमें तो पूरा आंसर चाहिए होता है, उसको आप बीच में नहीं छोड़ सकते. सेकेंड पार्ट इसका क्या था, सेकेंड पार्ट में था यू हैव टू फाइंड द टाइम. इसमें कितना टाइम उसने लगा, उसको लगा था. तो टाइम के लिए जब हमारे पास यू है, अब तो हमने वी भी निकाल लिया, एक्सेलरेशन हमें गिवन है, तो हम इस इक्वेशन में पुट करके टाइम निकाल सकते. s is equal to ut plus half a t square. उसमें से भी आप t निकाल सकते हैं, लेकिन वहाँ पे थोड़ा लेंथी क्वेश्चन हो जाएगा, t square की टर्म्स में आएगा, तो वहाँ पे एरर के चांसेस हो जाते हैं, इसलिए आप सीधा इसी फॉर्मूला से निकाल लिया. ओके, सो विद दिस क्वेश्चन टुडेज लेक्चर इज ओवर. नाउ यू कैन